अपाची RTX 300 लॉन्च हो चुका है, जिसकी प्राइसिंग 1,99,000 से स्टार्ट होकर 2,14,000 तक जा रही है। और इस बाइक की लुक्स काफी मस्कुलर है, लग नहीं रही है कि 300 सीसी की बाइक है। इसके स्टैंड देखोगे तो काफी ज्यादा बोल्ड और मस्कुलर लग रही है। और इसके अंदर जो ऑल न्यू 299 सीसी का इंजन मिल रहा है, जो कि 36 PS का पावर प्रोड्यूस कर रही है 28.2 Nm ऑफ टॉर्क के साथ साथ। और उसके साथ जो है काफी एडवांस इलेक्ट्रॉनिक्स भी आ रहा है, जैसे क्विक शिफ्टर हो गया, TFT डैश है जो कि गूगल मैप मिरर कर सकता है। और जिस प्राइस पे बाइक लॉन्च हुई है उस प्राइस पे KTM एडवेंचर 250 मिलता है, ESD एडवेंचर मिलता है, इसके साथ साथ सुजुकी SX 250 मिलता है। तो उन सब बाइक से ये बाइक मुझे काफी एडवांस लग रही है, इलेक्ट्रॉनिक वाइज हो या फिर फीचर वाइज हो। फिर इंजन पावर की बात करो, 36 PS की पावर बना रही है, तो पेपर तो ये काफी किलर कॉन्फ़िगरेशन लग रही है। कमेंट सेक्शन के अंदर बताइए आप क्या सोचते हैं इस बाइक के बारे में, आप कैसे देखते हैं इस कॉम्बिनेशन को।